हरे राम कृष्ण। कलकत्ता से किशन राघानी एस्ट्रो के PR। आज मैं आपको हमारे वैदिक शास्त्रों में जो हमारे मस्तिष्क है ना, उसमें 42 प्रवृत्तियां होती हैं। माइंडसेट्स में 42 एलिमेंट्स होते हैं। वो मैं आपको लिस्टिंग से बता देता हूँ। इसमें ये बताने का ये है, इसका जो वैदिक ज्योतिष का जो मस्तिष्क के 42 भाग बोलते हैं हम लोग, इसका बताने का मतलब है कि आप खुद को पहचानो। यू आर अ सुपर कंप्यूटर मेड बाय गॉड। ये नासा वासा कुछ नहीं है। हमारे पूर्वजों ने जो है ना, शुरू से लेके ब्रह्मा जी, नारद जी, महर्षि वशिष्ठ, पाराशर, वेद व्यास, भृगु, ढूंढाचार्य, हमारे अभी HS रावत साहब, GD वशिष्ठ साहब, भांबी जी, वत्स जी, जो हमारे वर्तमान के जो अच्छे जानकार हैं, तो ये जो चीज़ें हम लोग आपको बताते जाते हैं ना, तो वो इसलिए बताते हैं कि यू शुड टेक अ बिट लाइट। तो आप लाइफ को डील करने में बहुत कंफर्टेबल हो जाओगे। आपके मस्तिष्क के 42 भाग, इसमें क्या क्या होती है चीज़ें, इसका विश्लेषण है, बहुत गजब है। मेरी पसंद का पेज है ये मैंने एस्ट्रोलॉजी शुरू की थी आज से 18 साल पहले। उसके 145वें पेज पे है, माना 42 एलिमेंट्स ऑफ योर ब्रेन। भाई, आप जो सोचते हो उसमें क्या क्या ख्यालात आती है। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, अमिताभ जी बोलते हैं ना, तो कभी कभी जो ख्याल आते हैं ना, उसकी डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ मैं आपको। बहुत इंटरेस्टिंग है, यू लिसन। सबसे पहला, कामेच्छा होती है इंसान को, सेक्स, विपरीत का आकर्षण। दूसरा, विवाह की इच्छा, कोई अच्छी जीवन साथी मिल जाए। तीसरा होता है बच्चों पे वात्सल्य और अनुराग, मेरे बच्चे, मेरे पोते, ये आएंगे आपको। आपके माइंड में मैत्री या शत्रु विध्वंस आएगा। दो चीज़ें आ सकती हैं। आप मैत्री करते रहो, ऐसे दिखोगे, या विध्वंस करते रहो, दुर्योधन। ये देखो, कुदरत के ये टूल्स हैं। ये आपको ऊपर के पुराने जो कर्म है ना, 84 लाख योनियों के, उसके कर्मों से ये टूल्स फिट होके आते हैं आप में। आपकी बॉडी ऐसे एक्ट करती है। यू आर डूइंग नथिंग, आपको कोई दोष नहीं है। सुनो, नो बडी इज परफेक्ट इन द वर्ल्ड। मेरी ये एक शब्द मैं याद करता हूँ, नो बडी इज परफेक्ट। मैं इस पे 4 घंटे बहस कर सकता हूँ इंसान से समझाने के लिए कि हम कोई भी परफेक्ट नहीं है। वी आर पुपेट्स। तीसरा होता है जन्मभूमि और देश प्रेम। ये ख्यालात भी बहुत पावरफुल होते हैं इसमें, दिमाग में। इंसान को लगनपूर्ण समर्पण, नहीं, मैं अपने देश के लिए समर्पित दूंगा, ये होता है छठा। सातवां है अभिलाषा, थोड़ी सी आशा, अभिलाषा, मुझे ये मिल जाए यार, कार को थोड़ा ग्रेड ठीक कर लूँ, वार्डरोब को सही कर लूँ, कुछ कपड़े और भर लूँ। आठवां होता है विचारों की मजबूती, डिटर्मिनेशन। ये भी आपके दिमाग की वजह है। मैडम गांधी की तरह सोच लिया, माना होना है, खालिस्तान हो गया, ये डिटर्मिनेशन। प्रतिशोध, ये भी आपकी मस्तिष्क की देन है। रिवेंज, आदमी देखते हैं ना, मर्डर कर देते हैं, बड़े बड़े अफसर जेल में चल जाते हैं, मर्डर करके घुस जाते हैं, ये प्रतिशोध। 10वां होता है स्वाद की अनुभूति। ये भी हमारे दिमाग से होती है, भाई मैं खट्टा खा रहा हूँ, मीठा खा रहा हूँ, टेस्टी खा रहा हूँ, कल फिर लूँगा, ये चीज़ें। धन संचय, पैसे जमा करने हैं, ये ख्यालात भी आपके ब्रेन में आता है। दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ योर ऑल बिहेवियर्स। धन संचय,
गोपनीयता, कई आदमी देखोगे ना कुछ बोलेंगे ही नहीं, उनको कुरेद कुरेद के उनका मन पूछना पड़ता है। ये गोपनीयता भी होती है। देखो दूरदर्शिता, ये हमारे जो बड़े बड़े साधुओं में होती है और बड़े बड़े नेताओं में होती है, हमारे गांधी जी में थी ये दूरदर्शिता। नेताजी बोस, ये बहुत पुण्यात्मा आई हैं हमारे, वो दूरदर्शी थे। अभिमान, अगर आप अभिमानी हो ना तो दिस इज़ नॉट योर फॉल्ट, इट इज़ अ पार्ट ऑफ योर ब्रेन, इसीलिए थोड़ा आप कंट्रोल करो। दूसरे का होता है स्वाभिमान, सेल्फ रिस्पेक्ट, ये बहुत पैर पटकू इंसान होते हैं। दिमाग का ये जो हिस्सा है ना बहुत खतरनाक होता है। अगर किसी का स्वाभिमान, आपने स्वाभिमानी आदमी बहुत मुसीबत होती है, खुद के लिए भी दूसरों के लिए भी। एक होता है धैर्य, दीज आर कंपार्टमेंट्स ऑफ ब्रेन। धैर्य कंपार्टमेंट, वहाँ आप देखोगे आराम से बैठे हैं, जो वही होगा जो राम रच रखा, और धीरे धीरे काम करना है और अच्छी तरह करना है, क्वालिटी वाइज करना है, माना ये चीज़ है। न्यायप्रियता, बंदा जज है, मिस्टर चंद्रचूड़ है हमारे, बड़ा आदर मैं करता हूँ उनका, और विषम परिस्थितियों में इतना अच्छे चल रहे। तो न्यायप्रियता ये आपके ब्रेन में भी है। दिस इज़ अ गिफ्ट ऑफ गॉड इन योर ब्रेन। आप न्याय, चलते रास्ते किसी भी अत्याचार देखोगे ना, कुछ आदमी सब कुछ भूल के उसको बचाना शुरू कर देते हैं। दिस इज़ द ब्रेन कंपार्टमेंट, अंडरस्टैंड। इसके बाद आता है आशा और विश्वास। मन में है विश्वास हम होंगे कामयाब, ये भी इस कंपार्टमेंट का एक थॉट है। इट इज़ अ वेरी बिजी जोन ऑफ आवर बॉडी। कहते हैं ना यत् ब्रह्मांडे तत् पिंडे, ये ब्रह्मांड है हमारा, और पिंड में हमारे जो चलेगा, हम जो करेंगे, हाथापाई करेंगे, रिवॉल्वर चलाएंगे, माला पहनाएंगे, वो काम इधर से कंट्रोल होते हैं। धार्मिक आत्मबल, मैं जिस धर्म में हूँ ठीक हूँ, सबका सम्मान करूँगा, लेकिन मेरा धर्म मैं निभाऊंगा, और जहाँ पैदा हूँ वहीं मरूंगा, ये भी होता है। ठीक है। मान सम्मान और गरिमा, किसी आदमी को आप देखोगे ना, उसकी चाल में ही लगेगा कि आप उसका सम्मान अपमान करते हुए डरोगे। मान सम्मान और गरिमा ऐसी होती है, उसका ऑरा होता है कि अगर आप करोगे तो वो आपको कुछ भी नहीं कहेगा, लेकिन आपको पछतावा मन में रहेगा। मान सम्मान गरिमा। दया और सहानुभूति, ये भी इस कंपार्टमेंट का एक हिस्सा। ईश्वर ने कई अच्छी चीज़ें दी है, हम लोग इसको विजुलाइज करें, वो है। मेघा शक्ति, मेघा शक्ति, वी शुड परफॉर्म इट। ये आर्मी में आती है ना, सूरज की परफॉर्मेंस। सौंदर्य प्रेम, हर चीज़ में सुंदरता देखना, भाई बाहरों में जाना, घूमना, पहाड़ों, प्रकृति को प्रशंसा करना, ये भी होती है। सौंदर्य प्रेम माना वही पहाड़ों का उत्साह और साहस, ज़ील एंड टर्मिनेटिंग ज़ील। और एक होता है बहरूपिया, मालूम ही नहीं पड़ेगी क्या कर रहा है, कौन है ये आदमी, बहरूपिया भी बन जाता है इंसान। ये बड़ी मुश्किल कंपार्टमेंट है। सुनो, विनोद प्रियता, ये आपको सामने ही दिख जाएगी इंसान में, मिलते ही 5 सेकंड में आप समझिए विनोद प्रिय है या सुमड़ा है, कैसा है, मालूम पड़ जाएगी। मानसिक एकाग्रता, कंसंट्रेशन ऑफ माइंड, दिस इज ऑल्सो द प्रोडक्ट ऑफ ब्रेन, मस्तिष्क। वेद ने ये बताया है जोन्स 42, वो मैं आपको बता रहा हूँ। स्मरण शक्ति, ये भी आपको ईश्वर प्रदत्त है, ये भी आपके ब्रेन की है। व्यवहारिकता, संतुलन, मित्र शत्रु भेद, आप एक नज़र में पहचान जाओगे कि मैं ये मित्र बनाने लायक है या शत्रु बनाने लायक है, या इसको थोड़ा दूर किया जाए, पास किया जाए। मित्र शत्रु भेद आपके दिमाग में है, यू कैन यूज इट। कपट आचरण,
ये उल्टे दिमागों में जिनके ग्रह खराब होते हैं ना, उनके दिमाग में आता है कपट, दूसरे का माल अपना, पराया माल जपना, क्या बोलते हैं, हाँ? भैया हमारा काम बनता, भाड़ में जाए जनता। आकलन शक्ति, असेसमेंट, दिस इज द मेन पार्ट ऑफ अवर ब्रेन। इसमें हमारे बड़े बड़े IAS, IPS, साइंटिस्ट और मनोवैज्ञानिक, डॉक्टर, ब्रेन ट्रेन, ये भी इसमें आती है। ध्रुव प्रवृत्ति, माना जैसे हमारे चंद्रशेखर आज़ाद में आई, भगत सिंह में आई ध्रुव शक्ति, वो गलत चीज़ नहीं दे पाए, ये भी अपने इस ब्रेन में कंपार्टमेंट है। इसका मतलब हम जो भी ये चीज़ें देख रहे हैं ना, दे आर, हम उसे, मैंने इसलिए कहा नो बडी इज़ परफेक्ट, कोई ना कोई चीज़ ये होगी, तो परफेक्ट तो कहाँ आदमी रह सकता है, कुछ ना कुछ आ जाता है, और इसका दोष भी नहीं देना चाहिए। सही बात बताऊँ, घटनाओं में रुचि, कई आदमी आप देखोगे ना, बस देखते रहेंगे भाई क्या कितने रन बने, कौन कहाँ गया, क्या गया, अपना धंधा भूल जाएगा, गाय ठेले में से माल खा जाएगी, बंदा यूँ करता रहेगा। तो ऐसे होता है। काल मति ज्ञान, ये काल और मति ज्ञान ये हमारा डिपार्टमेंट है ज्योतिषियों का। भाई काल की माया, चलित में क्या है, घटित में क्या है, बंदा जो सामने बैठा है उसके साथ क्या होना है, ईश्वर की प्रार्थना, ये कालमती। राग और विराग, ये तो इंसान का बहुत बड़ी कमजोरी है, राग रखो, विराग रखो। भाषा का ज्ञान, दिस इज ऑल्सो ब्रेन जोन। मैं हिंदुस्तानी हूँ, इंडियन इंग्लिश, मेरे अपनी सिंधी भाषा, पंजाबी भाषा रह गया उधर, तो वहाँ की भी भाषा सीख गया, केरला कलकत्ता आ गया तो इनको भी देख समझ में आ गई, तो ये ज्ञान भाषा, ये भी कंपार्टमेंट ऑफ योर ब्रेन है। अन्वेषण, भाई किसी चीज़ का अन्वेषण करना, भाई इंस्पेक्शन, कोई चीज़ है, ये भी आपके दिमाग में है। खोजबीन, किसी नई चीज़ की खोज करना, जैसे अमृत मंथन की खोज सच्ची में किया जाए तो बेचारे राहु ने की थी, उसने इंद्र को कहो, तुम्हारे भगवान को कहो, अंदर बहुत चीज़ें पड़ी है, समुद्र को मंथन करो, तो ये खोजबीन। तुलनात्मकता, यू विल कंपेयर द थिंग्स ऑलवेज। भाई वार्डरोब में भी जाओगे ना, तो भाई ये कौन सी शर्ट पहनो, ये आपके ब्रेन की है। ये मानव प्रकृति, मानवता प्रवृत्ति, मानवता प्रवृत्ति माना ह्यूमन इंस्टिंक्ट, कि मैं अकेला नहीं हूँ, मेरे साथ ये सब है। हमें ये दया होनी चाहिए, हम लोग इतने अग्निकुंड में हैं, तो हमारे आने वाले बच्चे संतानों का क्या होगा। वी शुड प्लान फॉर देम गुड थिंग्स। पानी का इंतज़ाम, ऐसे हम तो चल जाएंगे, कोई यहाँ है नहीं, तो ये चीज़ें भी अगर हमारे नेताओं में आ जाए, ये ईश्वर ने तो दी है हमें, मानवता की प्रकृति में, वेल बीइंग ऑफ ह्यूमन काइंड एंड नेचर एंड ऑल प्लैनेट्स, एंड भगवान ने जो हमें सृष्टि दी है उसको मेंटेनेंस, ये भी हमारे दिमाग की उपज है। और सबसे आखिरी है 42वां, नेकी और परोपकार। नेकी कर दरिया में डाल। आशा है आपको ये जो संज्ञान है समझ में आया होगा। तो मनुष्य जोनी क्यों इतनी देर से मिलती है, 84 लाख जोनियों के बाद? क्योंकि हमारे पास ये सब चीज़ें हैं। दीज आर स्टोर्ड इन अवर दिस। आप ये मानो कंप्यूटर, गॉड्स मेड कंप्यूटर वी आर, तो वी शुड एनालाइज द थिंग्स प्रॉपरली एंड, और सबको समदृष्टि से देखना चाहिए। क्या है कि ये जो चीज़ है ना, संसार में आके सबको देखनी पड़ती है, सहन करनी पड़ती है। अच्छे भले जेलों में बंद हो जाते हैं और आत्महत्या कर लेते हैं, दुनिया भर की चीज़ें कर लेते हैं। तो वी शुड सी दीज थिंग विथ अ काइंड माइंड। मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी पसंद आती है क्रिश्चियंस की, जो है ना, कन्फेशन बॉक्स। सच्ची बात बताऊँ,
ये जो हमारा मेंटल स्टेट है ना 42 जो है, मुझे क्रिश्चियनिटी में एक ये चीज़ अच्छी लगती है कि भाई मैंने अपराध कर लिया, अब उस जीवन भर छाती पर लेके सोऊं। कन्फेशन बॉक्स, मुझे लगता है हम सनातनियों को भी कोई ऐसा बॉक्स, हालांकि हमारे बॉक्स तो हर जगह है, भगवान के हम उठते बैठते माफ़ी मांगते हैं, लेकिन ये जो प्रैक्टिकल जोन वाला है ना, मुझे लगता है इस कलयुग में इसकी ज़रूरत है। आई रिस्पेक्ट दिस कन्फेशन बॉक्स ऑफ क्रिश्चियंस। वहाँ आदमी आके थोड़ा हल्का तो हो जाता है ना भाई, उसको ये फील होता है यार ये मेरे पिता हैं, मैं इनके सामने बोल रहा हूँ। वो हम भी करते हैं, हिंदू भी करते हैं, दिन रात करते हैं, ऐसी बात नहीं है, माना जो हम तो करते ही हैं, लेकिन मैं इनके धर्म में मुझे ये बात कुछ अच्छी लगती है। आशा है आपका संज्ञान आपको पसंद आया होगा। दाता सुखी रखे और चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, लाइक देते जाएं, ठीक है। फिर मिलेंगे, आपको कई चीज़ें मैं बताऊंगा रोचक। और कुछ बच्चे कहते हैं कि बाबा आपके बहुत लंबे हो जाते हैं गुरुजी। मैंने कहा भाई देखो, हर चीज़ अपने स्वाद में होती है, ठीक है। दादा सुखी रखे।